तो गाइस मैंने ना माइक नहीं लगाया है फ़ोन से, ताकि आप लोग जो ओरिजिनल साउंड है बरसात का वो आप सुन सको, क्योंकि माइक लगा दूंगा तो ये नॉइज़ कैंसलेशन हो जाता है, बैकग्राउंड का जैसे नॉइज़ नहीं आता है, मैं जो बोलूँगा वही आपको सुनाई देगा। तो अभी आप लोग देखिए। गुड मॉर्निंग गाइस एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आप सभी का स्वागत है एक और व्लॉग में। और यहाँ पे देखिए आप लोग 9:30 बज रहे हैं और मैं उठ गया था 9:15 बजे। उसके बाद मैं फ्रेश हुआ, चाय बनाई अपने लिए और ये रहा बिस्किट। और गाइस आजकल आजकल क्या, आज मैं जल्दी उठ गया और सोया भी थोड़ा लेट ही था। कोई ऐसे सोया था 2 बजे के आसपास और 9 बजे, पौने 9 बजे उठ गया। तो गाइस अभी तो चाय पी लेता हूँ, चाय और बिस्किट पी लेता हूँ गाइस। और गाइस मैं गाइस आप लोग अगर चैनल पे सब पहली बार आ रहे हैं गाइस, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें गाइस। गाइस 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 मैं चाय पी रहा हूँ गाइस, इधर चाय पी ले रहा हूँ गाइस और बिस्किट रखे ले गाइस। तो गाइस आज है सोमवार, और सोमवार को क्या होता है, सब सवेरे स्कूल गई है। और उसके बाद मैं दिखाता हूँ जैसे वो आती है। और आने वाले व्लॉग्स में आपको देखने को बहुत सारी नई नई जगह मिलेंगी, नए नए व्लॉग्स मिलेंगे, नई नई चीज़ें मिलेंगी देखने को। तो बने रहिए मेरे साथ। और बरसात का तो आलम यह है कि गाइस बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही तेज बरसात हो रही थी। अभी फ़िलहाल तो बंद है, देखिए फ़िलहाल तो बंद है, लेकिन बहुत तेज हो रही थी। तो गाइस मैं चाय पीते पीते मेरे को ख्याल आया कि एक पराठा खा लेता हूँ, और थोड़ा चीनी भी कम थी। तो आप में से किस किस ने ऐसे खाया है, कमेंट ज़रूर करिए। चाय पराठा। बचपन में क्या है गाइस, रात की रोटी जैसे बच जाती थी ना, या फिर दोपहर की रोटी, शाम जैसे दोपहर को खाना बनाया घर पे, मैं स्कूल से आया शाम तक, वो बच जाती थी। तो मैं क्या करता था, हम क्या करते थे, इधर खाते थे अब खाने पीने का उम्र होगी तो खाइए। तो मैं क्या करता था गैस, वो रोटी लेता था और एकदम तवे पे एकदम कड़क कर लेता, उसमें नमक, थोड़ा सा नमक डालता था ऊपर से, थोड़ा सा नींबू नींबू रहा तो, नहीं तो अचार के साथ उसको खाता था। मस्त। कुछ नहीं रहता तो चाय के साथ उसको खाता था बस, मज़ा आता था गाइस।
सो गाइस देखिए यहाँ 12:10 हो रही हैं और मैं यहाँ नहा धो के आ गया हूँ और यहाँ सब हेलो तो ये रहता है खाना जिस दिन ना खा पाओ तो पॉजिटिव और जिस दिन खा ले मम्मी आप तो फिनिश कर दिया। कोई बात नहीं। आज क्या लेके गई थी शव्या? अजी की सब्जी और पराठा। मेरा बाबू रो रो पराठे और लेके जाना सब कुछ अच्छा सुना के देते हैं। क्या लेके जाएगी तो चीने भी ले खाती नहीं है वो बना मुझे मैं बनाई थी बोली थी तो पैर में दिक्कत है मैं बोली है ना हाँ चलो बना टिफिन में ले जाना उसी को। ओके सो गाइस अभी देखिए शव्या तो आ गई है और मैं भी नहा धो के रेडी हो गया हूँ गाइस। जल्दी पहन वाले यार कपड़ा मैंने सारा पाना डाला कोई बात नहीं डाल अरे तब निकाल देती ना खाली पानी है शव्या में पानी आ रहा है। हम पानी आ रहा होगा अभी थे खाए थे मैंने और कल वो बना के दे दी तो टिफिन में कप्पा है तो मुंह में पानी आने लगता है। मुँह पानी आ रहा वो जीवन अगर नीचे लटक जाए इधर देखा तब ज्यादा से बना के देंगे बाबू को ठीक है और अपने फ्रेंड्स को भी खिला देना तू भी खा ले ओके अब खा के नहीं आई आज कहता ये कोजी टिफिन कर दिया थोड़ा बहुत खाओगे ना खीरा तो खाली होंगे बादाम खाली होंगे हाँ तो वही में टाइम चला हुआ ना चबाने में कोई बात नहीं कल बाबू को दूंगी बढ़िया से बना के तो वो खा लेना वो पूरा खा के कप्पा चल कपड़े पहन ले चल ये कैसे कर रही है मोह ये क्या कर रही है सो गाइस आप जो नीचे ये वाइट वाइट देख रहे हैं नए गार्डन एरिया में ये वाइट वाइट पता है क्या है ये हो रही है इसकी वॉशिंग ये सर्फ है या कोई केमिकल है जिससे इसमें जो काई वगैरह है वो छूट जाएगी और क्लीन हो जाएगा है ना शव्या वो तो वाइट वाइट साफ करने के लिए डाल दिया है। चल अंदर आजा बारिश आ रही है चल चल अंदर मम्मी चलो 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 अंदर चलो चलो मैंने मालूम ऐसा तेरा बनाया है है पापा हाँ क्या देख ले जा सुबह जगह गाना चालू हुआ नहीं कि शव डांस चालू चल सुन ले खा बना रही हो खानो हाँ इसमें क्या है दाल भिंडी हाथ की दाल डांस गाना चलो ना डांस करना चालू होगी सब डांस कर रही है डांस कर लो दोस्त सुबह जब तक खाना बनता है तब तक मैं तो वैसे फ़ोन को लगा देता हूँ मैं चार्जिंग पे और यहाँ पे अपनी रिंग लाइट है ये वाली ये रही ये अपनी रिंग लाइट है फ़ोन को लगा देता हूँ चार्जिंग पे क्योंकि इसकी चार्जिंग गाइस अभी ना बहुत कम हो रही है कम होती जा रही है और यहाँ पे ये छोटा फ़ोन ये फ़ोन गाइस किस किसने यूज़ किया है ऐसा नोकिया का छोटा फ़ोन वाह गाइस वाह पेन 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 ना अरे ऐसी पेन चल तो चल पेन जल्दी अब गाइस देखो मैं सिखाता हूं सुबह अभी ये लड़की
मतलब श्रद्धा ने भी पहनी थी गुजराती साड़ी बांध के, बोल रही थी देखो देखो देखो, लेकिन हम लोग देख ही नहीं रहे थे। जल्दी पहनो। इसको पकड़। ओह, पता है ये किसने सिखाया? हाँ अनु सनु दीदी ने मुझे। अच्छा। वन डे। ओह वाह, सुबह देखिए कितनी जल्दी साड़ी बांध ली है। आजकल कोई नहीं कोई नहीं, क्या मतलब बहुत टाइम लगाती हैं लेडीज, लेकिन मेरी बेटी ने, दिखाओ इधर, सुबह दिखाओ। वाह। सुबह मैंने ना माइक नहीं लगाया है फ़ोन से, ताकि आप लोग जो ओरिजिनल साउंड है बरसात का वो आप सुन सको, क्योंकि माइक लगा दूंगा तो ये नॉइज़ कैंसिलेशन हो जाता है, बैकग्राउंड का जैसे नॉइज़ नहीं आता है। मैं जो बोलूँगा वही आपको सुनाई देगा। तो अभी आप लोग देखिए। तेज हो गई है बरसात में, बहुत ही ज़्यादा तेज।